हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल अम्बाला रेडियो में। अक्सर आपने देखा होगा कि छोटे बच्चों को सर्दी खांसी जल्दी हो जाती है। जैसे ही मौसम में बदलाव आता है या फिर सर्दियां आती है तो बच्चों को सर्दी खांसी होने का खतरा ज़्यादा बना रहता है। ऐसे में माँ बाप डर जाते हैं। तो चलिए आइए देखते हैं आज की वीडियो में, इसी के बारे में है। बच्चों को खांसी होना बहुत ही आम बात है। प्राय यह देखा जाता है कि जब भी बच्चों को खांसी होती है तो माँ बाप घबरा जाते हैं और डॉक्टर से संपर्क करते हैं। आपको घबराने की ज़रूरत नहीं है, क्योंकि खांसी कोई बीमारी नहीं है। यह शरीर में हो रही किसी और परेशानी का संकेत होती है। क्या आपको पता है कि आप आयुर्वेदिक तरीकों से भी बच्चे की खांसी का इलाज कर सकते हैं? एक दो नहीं बल्कि अनेक आयुर्वेदिक उपाय हैं जिनकी सहायता से आप बच्चों की खांसी का उपचार कर सकते हैं। छोटे बच्चों को सर्दी और खांसी बार बार होती है और इसके लिए बार बार डॉक्टर से परामर्श लेना पड़ता है। एलोपैथिक दवाओं का अधिक सेवन करने से बच्चों के शरीर पर बुरा असर भी पड़ सकता